एक मोर था, वह बड़ा ही घमंडी था और अपनी सुन्दरता का बखान करता रहता था। वह रोज नदी के किनारे जाता, पानी में अपनी परचाई देखता और अपनी सुन्दरता की तारीफ करता। वह कहता, जरा मेरी पूँच तो देखो, कितने मनमोहक रंग है मेरे पंखों के। वास्तव में मैं दुनिया के सभी पक्षियों से अधिक सुन्दर हूँ। एक दिन मोर को नदी के किनारे एक सारस दिखाई दिया। उसने सारस को देखकर मुह फेर लिया। सारस का अपमान करते हुए उसने कहा, कितने रंग हीन पक्षी हो तुम। तुम्हारे पंख तो एकदम सादे और फीके हैं। सारस ने कहा, तुम्हारे पंख सच मुच बहुत सुंदर हैं, मेरे पंख तुम्हारे पंखों जितने सुंदर नहीं हैं, पर इससे क्या होता है, तुम अपने पंखों से उंची उड़ान तो नहीं भर सकते, जबकि मैं अपने पंखों से आस्मान में बहुत उंचाई तक उड सकता हूँ. इतना कहकर सारस उड़ता हुआ आकाश में बहुत उचे चला गया.